यहाँ पे क्या हो रहा है कि ये जो नदी है वो, ये जो पेड़ दिख रहा है ना, इसके इधर साइड से जाती है। तो क्या हो गया है कि काफ़ी पानी आने की वजह से ये उधर चली गई। तो यहाँ से जो ये अंडरपास नीचे जा रहा है वो उसने अंडरपास खत्म कर दिया और उधर कोई पास ही नहीं है। तो यानी फुल फोर्स में एकदम खिलौने विलौने बेचते हुए निकल रहा है। और इधर तो क्या है, मैंने देखा कि एक ट्रक भी अंदर की तरफ फंस गया और लोग भी अंदर बेचारे एकदम तैरते हुए निकल गए। बट चलो अच्छी बात यह है कि ये ब्रिज थोड़ा ऊंचा है तो अभी तक यहाँ ऊपर तक पानी नहीं आता है। थैंक्स टू रॉयल एनफील्ड।